अरे अरे अरे, एक तो तुमको कितनी बार समझा दिया यार, खाना खाते टाइम पे बोलते नहीं है, तुम सुधरोगे नहीं एक तो। अब तुम सोच रहे होंगे सर को ये अचानक क्या हो गया, ये पापा क्यों बनने लगे यहाँ पे। नमस्कार साथियों, कैसे आप सब, बढ़िया हो। देखो देखो देखो, मेरी बात सुनो। मैं पापा नहीं बन रहा हूं, मैं एक बात बता रहा हूं। क्योंकि पहले के जो टाइम पे हो सकता है लोगों को साइंस नहीं पता थी, बट अभी पता चल गई है। और उन्हें भी पता थी, लेकिन उन्हें डायरेक्ट वे में नहीं पता थी, इनडायरेक्ट वे में तो पता ही थी। यस और नो। देखो बात करता हूं मैं किसकी, कि आप खाना खा रहे हो और खाना खाते टाइम पे आपको जोर से सकता खांसी आती है, मर गए भैया, तो कहानी खत्म हो जाएगी। और आंखों में आंसू आंसू आ जाते हैं। मम्मी इधर से पानी लेके आती है, भैया उधर से पीछे पीठ मसलता है, और आपको लगता है बच गए भैया आज तो। होता है ऐसा, मेरे साथ भी हुआ है, और आपके साथ नहीं हुआ, अच्छी बात है, हो जाएगा, लेकिन हो जाएगा। मेरे साथ तो बहुत बड़ी घटना हुई थी, एक टाइम पे मैं बड़ी मुश्किल से बचा था। होता क्या है कि आप तो बायोलॉजी के बच्चे हो, आपको पता है हमारी बॉडी में दो टाइप के पाइप होते हैं, एक एलिमेंट्री कैनाल होता है पूरा का पूरा, एक होता है विंड पाइप। ठीक है, देखो ये है आपका विंड पाइप, जहां से आप ऑक्सीजन अंदर लेते हो। ठीक है, सांस ली। मैं आपको बता दूं क्या, आपकी जो नाक और आपका मुंह जो है अंदर जाके एक ही ओपनिंग हो जाती है इसकी। आपको ऐसा नहीं है कि नाक की अलग ओपनिंग है अंदर जाके, नहीं, नाक और मुंह अंदर जाके मिक्स हो जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा कि बचपन में नाक में दवाई डालते थे मुंह में आ जाती थी, यही रीजन होता है इसका। अब देखो क्या होता है कि अंदर से यहाँ से ऑक्सीजन जा रही है, अब यहाँ पे ऑक्सीजन जाने के लिए बेटा, यहाँ पे जो विंड पाइप है ना, इसके ऊपर एक ढक्कन है, इसका नाम है एपीग्लोटिस। क्या नाम है? एपीग्लोटिस। ये एपीग्लोटिस क्या करता है कि जब जब आप खाना खाओगे, ये विंड पाइप को बंद कर दिया करता है, जिससे आपका खाना जो है फूड पाइप में, पीछे वाला जो पाइप है ना, ये बेटा ये है पूरा फूड पाइप। ठीक है, इसके अंदर ही जाए, विंड पाइप में ना जाए। क्योंकि विंड पाइप में जाने से आपके लिए खतरा बन सकता है, और बन सकता क्या, बन ही जाता है। लेकिन वो क्या है कि हल्का जा जाता है तो हम बच जाते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी का जो इम्यून पावर है बड़ा स्ट्रांग है। ठीक है, अब क्या होगा, देखो अगर ये ढक्कन बंद नहीं हो रहा तो आपको खांसी चलेगी भयंकर की, और खांसी चलेगी, हो सकता है कि आपको हॉस्पिटल में जाना पड़ जाए, और हो सकता है आपकी जान पे भी बना है। इसीलिए पहले के लोग कहा करते थे कि खाना खाते टाइम पे बोलो मत। तो उन्हें पता था कि कुछ ना कुछ तो दिक्कत हो ही सकती है। ठीक है, अब कुछ लोग यह भी दावा करते हैं क्या, कि आपको कोई याद कर रहा है। हाँ भाई साहब, सही बात है, कोई याद कर रहा हो सकता है, क्योंकि कोई मतलब उसने इंसान का नाम तो लिया नहीं, भगवान याद कर सकता है आपका। क्योंकि बात इतनी बढ़ जाती है ना कई बार, तो कितना खतरनाक साबित हो जाता है कई बार ये, कि आपकी जान पे बनाती है। इसीलिए पुराने लोगों की बात माना करो। हो सकता है आपको उनकी बातों में कोई रीजन ना दिखे, बट वो कुछ हद तक ठीक होती है ना। इसीलिए खाना खाते टाइम पे नो बातचीत, अपने बाबू से चैटिंग कर लो, बातचीत नहीं, है ना, खाना खाने के बाद कर लेना। ओके, अब सुनो मेरी बात। हो क्या रहा है, देखो मैं आपको बताऊं क्या, ये है अपना एक्सटर्नल नोस्ट्रिल। क्या है बेटा? एक्सटर्नल नोस्ट्रिल है। ठीक है, अब ये है एक्सटर्नल, वो गोदी गोदी मीडिया है, ये गोदी मीडिया बोलेगा बोलेगा, अब गोदी मीडिया को पाला है तो बोलेगा, है ना। अब सुनो मेरी बात, देखो बच्चा, ये है आपकी नोस्ट्रिल। नोस्ट्रिल बोले तो नाक। अब आपको दो नाक दिखाई देती है, एक्चुअल में होता नहीं है ऐसा, एक ही नाक है। यहाँ पे बीच में एक मेम्ब्रेन है जिसका नाम है सेप्टा या सेप्टम, जो इस दोनों नोस्ट्रिल्स को अलग अलग डिवाइड करती है। अब आपका यहाँ से नाक है, और यहाँ पे ये यहीं पे खुल जाती है ओपनिंग, यहीं हो जाती है इसकी, और आपका ये मुंह है, यहाँ से आप खाना खाते हो। अब आपको खाना जो है इसको यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ जाना होता है, और आपकी ऑक्सीजन जो आई है उसको यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ जाना होता है। ठीक है, अब यहां जाना तो होता है, बट क्या होता है कि आपका जब खाना आएगा तो ये जो यहाँ पे ढक्कन लगा हुआ है इसका नाम है एपीग्लोटिस। ये एपीग्लोटिस किसको क्या होना था बेटा? बंद हो जाना था, तो ये बंद हो गया भाई साहब। अब आपका खाना यहाँ से डाइवर्ट होकर पीछे के रास्ते निकल जाएगा। लेकिन किसी केस में आप जैसे बोल गए, आपकी बाबू सोना का फोन आ गया, आपके पापा ने कुछ बोल दिया, और आप बातें करने की आपके चुल है तो आप बात कर रहे हो। अब इस केस में क्या होगा कि आपका ये ढक्कन खुल जाएगा, और आपका जो खाना है इस विंड पाइप में चला जाएगा। विंड पाइप पे चला जाएगा तो आपके पास तो इम्यून सिस्टम है, तो इसका अपना जो इम्यून सिस्टम है इसको बेटा वापस बाहर फेंकेगा, अन्यथा अपन मर जाएंगे। ठीक है, तो वापस बाहर फेंकेगा तो हमें खांसी आएगी जोर की ऐसे करके, और आंखों में आंसू आ जाएगा, ऐसा लगेगा आपने बहुत सारी मिर्ची खा ली है। समझे? तो एक लाइफ सेविंग प्रोसेस है ये। लोग इसको बोलते तो हैं कोई याद कर रहा है, ईश्वर याद कर रहा है, क्योंकि आपके मरने तक की नौबत आ सकती है। आई मेरी बात समझ में? और हिचकी वाला कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको बता ही दिया था, अरे बता दिया था ना। और मैं बहुत जल्द आपके लिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायो केमिस्ट मैथमेटिक्स क्लासेस लाने वाला हूँ। डेमो चल रहे हैं, मुझे पसंद नहीं आ रहे हैं तो तुम्हें कहाँ से आएंगे?
तो वेट करो, अच्छा मिलेगा, बेस्ट मिलेगा। जब तक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यार, प्लीज, रिक्वेस्ट, हम्बल रिक्वेस्ट, है ना। बाय।